दोस्तों ये लड़का फेसबुक पर एक वीडियो देख रहा था कि एक लड़का तरबूज को कैसे तीली से कट कर देता है। फिर आपकी तरह इस सनकी लड़कों को इस वीडियो में यकीन नहीं होता है तो उसे घर पर ट्राई करने लगता है। सबसे पहले ये लड़का तरबूज को लाता है और उसमें तीली को लगा देता है और ये लड़का जैसे उसमें तीली को लगा देता है उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो उसे जानने से पहले आपको तरबूज खाना पसंद है या नहीं कमेंट में टाइप करके जरूर बताएं। दोस्तों ये लड़का जैसे उस तरबूज में अपनी उंगली को टच करता है तो तरबूज ब्लास्ट हो जाता है।